पप्पा दे दो। आई लव यू। पप्पा दे दो। आई लव यू। इतना गुस्सा किस चीज का चढ़ा हुआ है? पप्पा दे दो। I love you. Oh my god, you are so cute. I love you. Oh my god, you are so cute. पप्पा दे दो। होए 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 होए, इतना गुच्छा किस चीज का है? ये तो जरा मुझे बताएं। पप्पा दे दो ना। पप्पा दे दो ना। पप्पा दे दो। It's okay. What are you doing? पप्पा दे दो। पप्पा दे दो। पप्पा दे दो। I love you. Oh my god, you are so cute. हाँ जी, मामा का सोना है, मेरा मिठा है, मेरा काका है, मेरा मुन्ना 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 मुन्ना। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? सब ठीक ठाक है? पप्पा दे दो। I love you. Oh my god, you are so cute. हाँ जी, पप्पा दे दो। पप्पा दे दो ना। पप्पा दे दो। I love you. Oh my god, you are so cute. मुन्नू भाई कोशिश कर रहे हैं अभी। मैं यहाँ से कैसे खाना खिला दूँ? ये सिरिंज थोड़ी है। अभी आप इतने छोटे भी नहीं है कि आप सिरिंज का इंतजार किया करेंगे जी मुझे ऐसे खाना खिला दे मामा ऐसे। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? सब ठीक ठाक है? पप्पा दे दो। I love you. Oh my god, you are so cute. हाँ जी, मामा का सोना है। ये मुन्नू साहब इस टाइम फुल अटेंशन दे रहे हैं कि हमने बातें सीखनी है, फिर हमने भी अच्छे बच्चे बनने हैं ना, हमने बातें सीखनी है प्यारी प्यारी सोनी सोनी सी। It's okay. What are you doing? क्या कर रही हो? क्या कर रही हो? What are you doing? पप्पा दे दो, पप्पा दे दो, पप्पा पप्पा। अच्छा गुस्सा ना करें, इतना गुस्सा ना करें। पप्पा दे दो। I love you. Oh my god, you are so cute. टूटू आप क्यों हर वक्त लाइमलाइट में रहना चाहते हैं? थोड़ा सा उसको भी टाइम देते हैं, वो देखिए इतनी कोशिशें कर रहा है। मुन्नू भाई इतनी कोशिशें कर रहे हैं हमारे साथ पारी करने की, आप उनको फ्री नहीं होने दे रहे। What are you doing? पप्पा दे दो। I love you. बस गुच्छा नहीं है बच्चे ने करना। ये बेटा मामा को काटता नहीं है, लेकिन एक्टिंग पूरी करता है काटने की कि सारे मुझसे डरे। मैं डॉन बन के रहूं इस घर में, इस घर का डॉन बन के रहूं मैं, है ना? और चीखे मार के ये भी बताते रहते हैं कि मैं साड़ रहा हूँ, कि क्यों टूटू को इतनी टेंशन मिलती है, मैं साड़ रहा हूँ, मैं जल भून रहा हूँ। पप्पा दे दो, मैं कहती हूँ पप्पा दे दो। I love you. अच्छा ये बताएं कैटो कैसे बोलती है? कैटो कैसे बोलती है? मियाओ। और कुकू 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 कुकू। मेरा प्यारा मुन्ना, मेरा सोना मुन्ना।
अच्छा बस ठीक है, ओके ओके फाइन, ओके फाइन। बस मेरा बच्चा तू हाँ जी, बच्चे करता है। हाँ मुन्नू इधर है ना जरा, पापा देखना। मुन्नू मुन्नू भाई प्यारे भाई, पापा दे दो। I love you. Oh my god, you are so cute.